राजा जंगल की शांति चाहता है, लेकिन संतोष कहीं नहीं मिलता। तभी सामने आते हैं पंजुरली देव। राजा, मुझे शांति चाहिए। पुजारी, देव तुम्हें शांति देंगे, लेकिन बदले में तुम जमीन दोगे। राजा जमीन दे देता है और वादा करता है, यह जमीन मेरे वंशज कभी नहीं लेंगे। गांव का जीवन, गांव वाले खुशहाल हैं। खेत, जंगल और त्योहार उनकी जिंदगी है। हर साल भूत कोला होता है, देवता का नृत्य और पूजा। शिवा, ताकतवर, जिद्दी और गांव का चहेता। लीला, मासूम और सच्ची लड़की जो शिवा की जिंदगी में प्यार लाती है। संघर्ष शुरू। गांव में आता है मुरली, फॉरेस्ट ऑफिसर। मुरली, यह जमीन सरकार की है, इसे संरक्षित वन बनाया जाएगा। गांव वाले, ये हमारी जमीन है, हमारे पुरखों की धरोहर है। इसी बीच देवेंद्र सुत्तारू, राजा का वंशज, लालच दिखाता है। देवेंद्र, यह जमीन मेरी है, मेरे पूर्वजों की थी, अब मैं इसे वापस लूंगा। गांव वाले डर जाते हैं, लेकिन शिवा गुस्से में खड़ा होता है। शिवा, ये जंगल हमारा है, इसे कोई छीन नहीं सकता। प्यार और दरार, शिवा और लीला का रिश्ता बनता है, लेकिन मुरली और शिवा की टक्कर बढ़ती है। मुरली, तुम कानून तोड़ रहे हो। शिवा, ये कानून तुम्हारा होगा, हमारा कानून तो जंगल है, देव है, आस्था है। क्लाइमैक्स। देवेंद्र चाल चलता है, हत्या और साजिशें होती हैं। गांव पर संकट आ जाता है। गांव वाले पुकारते हैं, देव की रक्षा चाहिए। तभी शिवा भूत कोला में प्रवेश करता है। उसकी आंखें बदल जाती हैं। ड्रम की थाप, आग और नृत्य। शिवा अब इंसान नहीं, देव का दूत है। शिवा देव के रूप में, ये जमीन देव की है, इसे छीनने वाला कभी बच नहीं पाएगा। शिवा देवेंद्र को सजा देता है। मुरली भी समझ जाता है, ये जंगल सिर्फ कानून नहीं, आस्था है। अंत। शिवा देव के रूप में गायब हो जाता है, जैसे उसके पिता हुए थे। गांव फिर से सुरक्षित है। लीला आंसुओं में मुस्कुराती है। ड्रम की गूंज सुनाई देती है। देव हमेशा गांव वालों के साथ हैं।